Good morning students. Today I teach you sound of vowel E. E को हम हिंदी में ए बोलते हैं। ए से एड़ी वाला ए। तो इससे देखिए कितने सारे वर्ड्स हमारे बनेंगे वॉवल्स में इसके साउंड से। डी, डी को हम डा बोलते हैं। जी, जी को गा। एन, एन को ना। टी, टी को टा। अब इन सारे वर्ड्स के आगे हम ई लगा देंगे। तो ई डी एड, ई जी एग, ई एन एन, ई टी एट। अब एड वाले वर्ड्स हम कितने बना सकते हैं, ये देखिए बहुत सारे बना सकते हैं, बट मैंने 5 के एग्जांपल्स दिए हैं। फर्स्ट, आर ई डी रेड, डब्ल्यू ई डी वेड, एफ ई डी फेड, बी ई डी बेड, बी आर ई ए डी ब्रेड। अब ई जी वाले देख लेते हैं साउंड। ई डबल जी एग, एल ई जी लेग। सब में देख रहे हैं ना हम लोग ए का साउंड आ रहा है, एग इस तरीके। बी ई जी बैग, टी ई जी टैग, के ई जी कैग। अब हम ई एन वाले साउंड देख लेते हैं। एम ई एन मैन, एच ई एन हैन, पी ई एन पेन, डी ई एन डेन, टी ई एन टेन। अब देखते हैं ई टी वाले साउंड। ई टी वाले साउंड कौन कौन से, जिसमें एट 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 ये वाले साउंड आएंगे। डब्ल्यू ई टी वेट, पी ई टी पेट, एन ई टी नेट, एस ई टी सेट, जी ई टी गेट। तो हमने देखे एड, एग, एन, एट वाले साउंड्स कितने हमारे बने। हमने कुछ फ्यू वर्ड्स लेकर के इस तरीके हमने ये साउंड के एग्जांपल्स दिए। इसी तरीके और भी बन सकते हैं कि ये एड साउंड, एड वाला साउंड, एग वाला साउंड, एन वाला साउंड और एट वाला साउंड। तो इसकी प्रैक्टिस करिएगा एंड इसी तरीके से सिमिलर वर्ड्स बनाने की कोशिश करिएगा।